Hello everyone, welcome to Teaching Pathshala. Today's topic of discussion is about the P element in Drosophila, and we are going to study about the hybrid dysgenesis related to this P element. This is the continuation of the previous video, that is the transposons. So we have already seen the example in the bacterial system as well as in the plant system. Now we are going to see an example in the Drosophila, that what different type of transposons are present in Drosophila. So in this video, we are going to talk about the P element in Drosophila. And the P element is an example of a transposon in the eukaryotic system. Although we have talked in the previous video that the humans lack transposons, but the exception case is that the plant and the Drosophila is going to have a transposons. So today we are going to study an example of the eukaryotic transposon, that is in Drosophila, and the example is the P element. So this P element is going to act as a transposons, which is going to code for an enzyme that is known as a transposase. So they do not use a RNA intermediate. That means they used to make a use of a DNA intermediate. That is why they are known as a DNA transposons. So they are the DNA transposons, not the retrotransposons, because they do not follow the RNA intermediate. So this thing you have to remember, that the P element is considered as a transposons in Drosophila, and they used to code for an enzyme that is known as a transposase, and they are the DNA transposons. With the help of this P element, we are going to talk about the hybrid dysgenesis also, because this is a type of a genetic disorder which used to seen in a germline. Fine. So we are going to study about the two strain of a Drosophila. First strain is the P strain and second one is the M strain. So now we are going to talk about these two strains, that how they are going to take a total expression of our P element and how they used to give rise to a hybrid dysgenesis. So we have seen that the Drosophila used to have total two strain. First is the P strain and second is the M strain. So this P strain again may have a female and male, and this M strain may again have a female and male. So as because they are the two strain of Drosophila, so that is why the single strain is going to have both male and the female sex, and the M strain is also going to have a male and the female sex. So first we are going to talk about the case one. So in case one, what they have did, they have taken the M strain, that is male, and the P strain, that is the female. So they have crossed these two strain and they have got a F1 progeny, which is totally normal. Fine. So this you have to remember, that the M strain is going to be a male and P strain is going to be a female in case one. But in case two, they have changed overall condition. That is, in case two, they have overall changed the or interchanged the sex of the strain. So initially the M strain was male in the first case, but here the M strain is a female and P strain is a male. That means the M strain is going, the female has been taken from the M strain and the male has been taken from a P strain. So after the cross, there is a F1 progeny which is showing a sterile gonads. That means it is showing a hybrid dysgenesis. This sterility of a F1 generation is going to give rise to the hybrid dysgenesis. This hybrid dysgenesis may be caused due to the mutation, any kind of a chromosomal aberration, or any kind of a disordered in the segregation of a chromosome, or any kind of a meiosis instability. So this kind of a region may give rise to a hybrid dysgenesis. But here we have seen that just due to the change in the sex of a male strain and the female strain, there is an overall change in the F1 progeny. That is, they are the sterile. But in the previous case, as we have seen in the case 1, let me zoom that. Okay. So initially we have taken the M strain, that is the male, and the P strain, that is the female. But here we have changed the overall sex of the strain. Now the M strain is female and the P strain is male. But here we are getting the normal progeny, but here we are getting the sterile progeny. That means this progeny is not going to give rise to any kind of a future offsprings. Okay. Sterile means the inability of this progeny to produce the next offspring. And this is what called the hybrid dysgenesis. So now we are going to talk about the main reason behind these two cases, that initially if a P strain is female, then there is a normal progeny. But if a P strain is male, why there is a hybrid dysgenesis disorder has been taken place. So we have to know the reason of that. So the main reason is P element are the causative agent of hybrid dysgenesis. P strain contain 30 to 40 copy of a P element, but these elements are absent in a M strain. Fine. So the transposition of this P element at new site can cause an inactivation of many genes. So what you have to remember is that the P strain is going to have a P element, and if there is a transposition in the P element, there is an inactivation of a certain genes. So these two things you have to remember, and then we are going to talk about the main factor that is responsible behind the hybrid dysgenesis. So in the case one, we have taken the M strain, that is the male, and P strain, that is the female. So what happened actually, as because this P strain is female, so it is going to have an egg. So in egg, there is a presence of a P element, but this P strain, mainly the female, is going to contain a repressor for the transposition.
And this repression, what it is going to do, this keeps our transposons in a silent state. Because the if a transposon is having any kind of a repressor, obviously that repressor is going to repress that transposons. So there is a no transposition, that means there is a no silencing or no inactivation of any kind of a gene. And this is the main factor that why we are getting a normal progeny in case 1 when the P strain is female. The female egg is going to have a P element as well as the repressor of that P element. That is why this P element is not going to show a transposition. And if there is a no transposition, there is a no inactivation of any kind of a gene. That is why we are getting a normal progeny, because we have seen that if there is a transposition in a P element, there is an inactivation of a certain kind of a gene. So this thing is totally known to us now, that the transposition of a P element is going to cause a inactivation of a certain genes. Now let's talk about the case 2 in which we have just interchanged the sex. That is, the M strain will be the female and P strain will be the male. So what happened now? As we know that the repressor inherited maternally through our egg cytoplasm, but the egg of a M strain female lacked the repressor protein because the P strain female was having a repressor, not the M strain female. So this you should remember, that the P strain female is going to have a repressor, not the M strain female. That is why the egg from a M strain female lacked the repressor protein that used to inhibit the P element from a transposition. So what happened now? Due to the lack of repressor, this P element are now activated, and now they are going to show a transposition from one place to another. So there is a transposition occur in a germline and cause the inactivation of many genes, and this will going to result in the sterile progeny, and this sterile progeny now will give rise to a hybrid dysgenesis. So in this way, just due to the difference in this factor that the M strain is female and previously the P strain was female. So the P strain is going to have a repressor for the P element, not the M strain female, which is going to lack the repressor for the P element. And that is the main factor why the M strain female and the P strain male is going to show a hybrid dysgenesis. So in this way, we have seen that just due to the difference in the female, that is initially it was taken from the P strain, and after that in case 2, it has been taken from the M strain. And just due to this difference, there is an overall difference in the progeny, that in the first case, there was a normal progeny, and in the second case, there is a sterile progeny. Fine. So now you know what is hybrid dysgenesis, how it is caused, and what is the main factor behind this hybrid dysgenesis. तो अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें ट्रांसपोजोन्स के बारे में पढ़ी हैं, उसको हम एक बार शॉर्ट टाइप में रिवाइज कर लेते हैं। तो ट्रांसपोजोन्स क्या होते हैं? ये एक शॉर्ट डीएनए सीक्वेंस होता है जिसके पास एबिलिटी होती है कि वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस में ट्रांसलोकेट हो सकता है, यानी ट्रैवल कर सकता है, बट इन अ जीनोम। फाइन। और ये जो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करता है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसपोजिशन। और ये जो ओवरऑल इवेंट होता है ट्रांसपोजिशन का, वो बहुत ही रेयर इवेंट होता है। और ट्रांसपोजोन्स की जो ओवरऑल प्रॉपर्टी या नेचर होती है, वो होती है रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस। तो मतलब ये है कि ये एक टाइप का रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस है जिसके पास एबिलिटी है कि वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रांसलोकेट कर सकता है या ट्रैवल कर सकता है, और इस प्रोसेस को हम ट्रांसपोजिशंस कहते हैं। नेक्स्ट लाइन, जो कि मैंने मेंशन किया था कि ह्यूमंस में कोई ट्रांसपोजोन्स नहीं होते हैं। जनरली ह्यूमंस में कोई ट्रांसपोजोन्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं। एक्सेप्शनल केसेस में ड्रोसोफिला आता है, प्लांट्स आता है, लेकिन विद द लेटेस्ट स्टडी ये भी देखा गया कि ह्यूमंस में भी कुछ डिफरेंट कैटेगरी के ट्रांसपोजोन्स होते हैं। तो हम उन ट्रांसपोजोन्स के बारे में जो कि ह्यूमंस में अभी तक पाए गए हैं, विच इज अ टाइप ऑफ एक्सेप्शनल केस, उसके बारे में हम भी बात करेंगे, लेकिन इन द एंड ऑफ दिस वीडियो। तो पहले हम ओवरऑल जितना भी चीज़ें हमने पढ़ी हैं उनका पहले समरी देख लेते हैं, उसके बाद हम मूव करेंगे कि ह्यूमंस में कितने टाइप के डिफरेंट ट्रांसपोजोन्स होते हैं, उनका क्या फंक्शन है, और वो कहाँ पाए जाते हैं, और कितने टाइप की कैटेगरी में डिवाइड होते हैं। अगर टाइप की बात करें कि कितने टाइप के ट्रांसपोजोन्स होते हैं, तो ये टोटल दो टाइप के होते हैं। एक होते हैं रेट्रो ट्रांसपोजोन्स, एक होते हैं डीएनए ट्रांसपोजोन्स। रेट्रो ट्रांसपोजोन्स में आरएनए इंटरमीडिएट होता है, यानी ओवरऑल प्रोसेस में आरएनए इंक्लूड होगा, और डीएनए ट्रांसपोजोन्स में सिर्फ डीएनए इंक्लूड होगा। अगर डीएनए ट्रांसपोजोन्स की बात करें तो ये कॉपी पेस्ट और कट पेस्ट, ये दो मैकेनिज्म के थ्रू अपना ट्रांसपोजिशन शो करते हैं। अगर ये कॉपी पेस्ट को फॉलो करते हैं तो इनको हम रेप्लिकेटिव ट्रांसपोजोन्स कहते हैं, क्योंकि कॉपी पेस्ट में क्या होता है, आप कंप्यूटर में भी अगर कोई फाइल बनाते हैं तो कॉपी और पेस्ट करते हैं तो एक ही फाइल की दो दो कॉपीज रेडी हो जाती है। मतलब कि क्या होता है, फाइल का रेप्लिका तैयार हो जाता है। तो इसी वे में अगर कॉपी पेस्ट का मैकेनिज्म कोई भी ट्रांसपोजोन्स अप्रूव करता है तो उसे हम रेप्लिकेटिव ट्रांसपोजोन्स कहते हैं, और जो मैकेनिज्म को वो अपनाता है उसे हम रेप्लिकेटिव ट्रांसपोजिशन कहते हैं। अगर कट और पेस्ट की बात करें तो इसे हम कंजर्वेटिव ट्रांसपोजोन्स कहते हैं। कंजर्वेटिव क्यों कहते हैं, क्योंकि अगर एक जगह से कट करके आप दूसरी जगह पे रखोगे तो उसका एक ही कॉपी रहेगा, लेकिन कंजर्व रहेगा। हर एक स्टेप में वो कंजर्व है, क्योंकि उसका रेप्लिका तैयार नहीं हो रहा है, सिर्फ वो इकलौता ही ऐसा रह रहा है, इसलिए हम उसे बोल रहे हैं कंजर्वेटिव, यानी कंजर्व रह रहा है। अगर रेप्लिकेटिव ट्रांसपोजोन्स की बात की जाए तो ये यूकैरियोटिक्स में बहुत ही कॉमन होते हैं, और बैक्टीरिया में जो है वो हमें कंजर्वेटिव ट्रांसपोजोन्स देखने को मिलते हैं। इसके बाद का मेन पॉइंट ये आता है कि हायर यूकैरियोटिक सिस्टम में
मेन जो कॉमन ट्रांसपोजोन्स होते हैं वो होते हैं रेट्रो ट्रांसपोजोन्स, बट सम टाइम कुछ एक्सेप्शनल केसेस में हमें डीएनए ट्रांसपोजोन्स भी देखने को मिलते हैं। तो हम कंसीडर कर सकते हैं कि यूकैरियोटिक सिस्टम में बोथ रेट्रो ट्रांसपोजोन्स और डीएनए ट्रांसपोजोन्स दोनों प्रेजेंट होते हैं, लेकिन बैक्टीरियल सिस्टम में मैक्सिमम टाइम डीएनए ट्रांसपोजोन्स ही प्रेजेंट होते हैं। और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर कोई भी ट्रांसपोजोन एज अ रेट्रो ट्रांसपोजोन्स एक्ट कर रहा है तो वो हमेशा कॉपी और पेस्ट के मैकेनिज्म को अप्रूव करेगा, क्योंकि रेट्रो ट्रांसपोजिशन में क्या होता है, डीएनए का कॉपी बनता है आरएनए में, फिर आरएनए सीडीएनए बनाता है, फिर सीडीएनए डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बनता है। तो इस वे में कॉपी एंड पेस्ट का मैकेनिज्म चलता है। लेकिन अगर वो डीएनए ट्रांसपोजोन्स हैं तो वो या तो कॉपी पेस्ट का भी मैकेनिज्म फॉलो कर सकता है या तो कट पेस्ट का भी फॉलो कर सकता है। तो इन दो चीज़ों के बीच में आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि कॉपी की डीएनए ट्रांसपोजोन्स कौन सा मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है और रेट्रो ट्रांसपोजोन्स कौन सा मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है। अब हम बात करते हैं डिफरेंट एग्जाम्पल के बारे में, जिसमें कि हम बैक्टीरियल ट्रांसपोजोन्स और यूकैरियोटिक सिस्टम में जितने भी ट्रांसपोजोन्स प्रेजेंट है उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर हम बैक्टीरियल ट्रांसपोजोन्स की बात करें तो ये मेनली जो होते हैं वो होते हैं डीएनए ट्रांसपोजोन्स। बैक्टीरियल सिस्टम में हमेशा डीएनए ट्रांसपोजोन्स ही प्रेजेंट होंगे और ये होते हैं टोटल 3 टाइप के। पहला होता है इंसर्शन सीक्वेंस एलिमेंट, जिसे हम आईएस एलिमेंट कहते हैं। दूसरा होता है कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स और तीसरा होता है नॉन कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स। इंसर्शन सीक्वेंस की ये प्रॉपर्टी होती है कि वो एक प्रोटीन कोडिंग रीजन रखते हैं और अपने प्रोटीन कोडिंग रीजन के दोनों तरफ जो होता है इन्वर्टेड रिपीट्स होते हैं। इन इन्वर्टेड रिपीट्स को एक पर्टिकुलर प्रोटीन आइडेंटिफाई करता है और ट्रांसलोकेट करने में या फिर ट्रांसपोजिशन करने में हेल्प करता है। ये जो प्रोटीन कोडिंग रीजन है ये क्या करता है, एक प्रोटीन को इनकोड करता है जिसे हम ट्रांसपोजेस कहते हैं। तो ऑब्वियसली आपको पता ही है कि एंजाइम का नेचर क्या होता है, प्रोटीन। तो हम एंजाइम को नॉर्मली भी कहते हैं कभी कभी कि प्रोटीन। सो दैट इज़ वाई ये जो प्रोटीन बना रहा है या कोड कर रहा है उसे हम कह रहे हैं ट्रांसपोजेस एंजाइम। और ये जो ट्रांसपोजेस एंजाइम है वो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी ट्रांसपोजिशन हो रहे हैं थ्रू ट्रांसपोजोन्स ये ट्रांसपोजेस एंजाइम के थ्रू ही हो रहे हैं। अगर किसी भी ट्रांसपोजोन्स की ये कैपेबिलिटी है कि या फिर आप बोल सकते हो इनएबिलिटी है कि वो ट्रांसपोजेस एंजाइम को प्रोड्यूस नहीं कर सकता है तो वो ट्रांसपोजोन्स ट्रांसपोजिशन नहीं शो करेगा, यानी वो माइग्रेशन नहीं शो करेगा। सेकेंड जो ट्रांसपोजोन्स आता है वो है कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स। कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स क्या होते हैं, एज कम्पेयर टू द इंसर्शन सीक्वेंस एलिमेंट ये काफ़ी बड़े होते हैं और इनके में इनके ओवरऑल स्ट्रक्चर में क्या होता है, इंसर्शन सीक्वेंसेस का प्रेजेंस होता है। बट इनकी एक और स्पेशल प्रॉपर्टी क्या होती है कि ये भी ट्रांसपोजिस एंजाइम को इनकोड करते हैं यानी प्रोड्यूस करते हैं, बट उसके साथ ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को भी एक्सप्रेस करते हैं। इसमें अलग अलग टाइप के एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन का एक्सप्रेशन हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स का एक एग्जाम्पल है TN9, TN10 एंड TN5। अगर TN9 कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स हैं तो उसके पास जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होगा वो होगा क्लोराम फेनिकॉल रेजिस्टेंस जीन। अगर हम बात करें TN10 की तो इसके पास टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन होगा और इस वे में डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स के पास डिफरेंट एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होगा। तो ये भी ओवरऑल ट्रांसपोजिस एंजाइम को कोड कर रहा है, बट अपार्ट फ्रॉम दैट प्रोटीन दैट इज द ट्रांसपोजिस ये कुछ और प्रोटीन को भी इनकोड करता है जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस में हेल्प करती हैं। जो तीसरा टाइप का बैक्टीरियल ट्रांसपोजोन्स है उसे हम बोलते हैं नॉन कंपोजिट ट्रांसपोजोन्स और इसका एग्जाम्पल है TN3 एंड TN21। अब हम बात करते हैं प्लांट के ट्रांसपोजोन्स के बारे में। तो इसके थ्रू हम ये भी बात करने वाले हैं कि ओवरऑल जो ट्रांसपोजोन्स था उसका इन्वेंशन या उसका डिस्कवरी कैसे हुआ। तो एक साइंटिस्ट था दैट इज दी बार्बरा मैक्लिंटॉक। तो इन्होंने क्या किया था, ट्रांसपोजोन्स का डिस्कवरी किया था। तो ये ओवरऑल जो अपना स्टडी था वो मेज प्लांट पे कर रही थी, यानी मेज प्लांट को आप नॉर्मली क्या बोलते हैं, भुट्टा या फिर मक्का बोल सकते हैं। तो इसमें इन्होंने खोजा कि देर इज अ टू कंट्रोलिंग एलिमेंट, दो टाइप के कंट्रोलिंग एलिमेंट थे मेज प्लांट में और ये दो कंट्रोलिंग एलिमेंट को क्या कहा उसने, डीसी और एसी। डीसी का मतलब था डिसोसिएशन और एसी का मतलब था एक्टिवेटर। तो इसका मेन प्रॉपर्टी क्या था, इसने देखा 3-4 केसेस में इसने देखा कि अगर डीसी सिर्फ डीसी रह रहा है बट देर इज अ एब्सेंस ऑफ एसी तो उस टाइम डीसी जो है वो अपना मूवमेंट शो नहीं कर रहा है। बट डीसी का मूवमेंट तभी होगा जब डीसी के साथ एसी भी प्रेजेंट रहेगा। बट तीसरा केस क्या देखा गया कि अगर एसी अकेला है तो भी वो ट्रांसपोजिशन शो कर रहा है और एसी और डीसी दोनों साथ में है तो भी एसी जो है वो ट्रांसपोजिशन शो कर रहा है। तो इससे ये कंक्लूजन निकला था कि एसी की ओवरऑल प्रॉपर्टी कुछ ऐसी है कि वो कुछ प्रोटीन को इनकोड कर रहा है और वो प्रोटीन एसी के ट्रांसपोजिशन में हेल्प कर रही हैं, बट समहाउ डीसी वो प्रोटीन इनकोड नहीं कर पा रहा है इसीलिए वो ऑटोनोमस ट्रांसपोजिशन नहीं कर पा रहा है। तो इसके थ्रू दो कंक्लूजन निकला कि एसी जो है वो ऑटोनोमस ट्रांसपोजिशन कर रहा है जबकि डीसी जो है वो नॉन ऑटोनोमस है। तो बाद में जब और डिस्कवरी हुआ इसके बारे में और पता लगाया गया तो ये मालूम पड़ा कि जो डीसी है वो म्यूटेटेड फॉर्म है एसी का। सो अगर डीसी के पास भी प्रोटीन इनकोडिंग रीजन होता या फिर वो इतना कैपेबल होता कि वो भी प्रोटीन सिक्रीट कर पाता तो वो डीसी नहीं कहलाता, वो फिर एसी कहलाता।
तो एसी में से अगर आप प्रोटीन कोडिंग रीजन को निकाल दें तो वो डीसी बन जा रहा है। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि डीसी जो है वो म्यूटेटेड फॉर्म है एसी का। तो एसी की कैपेबिलिटी ये थी कि वो ट्रांसपोजिस प्रोटीन या ट्रांसपोजिस एंजाइम को इनकोड कर रहा था, इसलिए वो ऑटोनोमस ट्रांसपोजिशन कर रहा था, उसे किसी और की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो खुद कैपेबल है कि वो ट्रांसपोजिस एंजाइम को सिक्रीट कर सके या प्रोड्यूस कर सके और उसके बाद उसके थ्रू वो ट्रांसपोजिशन कर सके। बट समहाउ डीसी म्यूटेटेड है बिकॉज डीसी के अंदर ऐसी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो ट्रांसपोजिस एंजाइम का प्रोडक्शन कर सके, इसीलिए उसे एसी पे डिपेंड रहना पड़ रहा है। अगर एसी और डीसी दोनों साथ में हैं तो एसी का जो प्रोटीन होगा दैट इज ट्रांसपोजिस एंजाइम, उसी ट्रांसपोजिस एंजाइम को यूज़ करके डीसी भी यहाँ से वहाँ अपने आप अपने खुद का ट्रांसपोजिशन कर सकता है। तो इसलिए थर्ड केसेस में देखा गया कि एसी एसी अगर डीसी के साथ प्रेजेंट है तो एसी का भी ट्रांसपोजिशन होता है और डीसी का भी होता है, लेकिन अगर डीसी के साथ एसी प्रेजेंट नहीं है तो डीसी जो है वो अपना ट्रांसपोजिशन शो नहीं करेगा। तो इस वे में हमने दो एग्जांपल देख लिए, पहला बैक्टीरियल ट्रांसपोजोन और दूसरा प्लांट ट्रांसपोजोन्स। तो आई थिंक ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। और आज हमने बात किया ट्रांसपोजोन्स इन ड्रोसोफिला। सो ड्रोसोफिला भी एक टाइप का यूकैरियोट है या फिर यूकैरियोटिक सिस्टम है आप बोल सकते हैं। तो इसमें हमने बात किया हाइब्रिड डिसजेनेसिस के बारे में और पी एलिमेंट के बारे में। तो हमने देखा कि ड्रोसोफिला में जो ट्रांसपोजोन्स होता है उसे हम पी एलिमेंट बोलते हैं, और इस पी एलिमेंट के पास ये कैपेबिलिटी है कि ये भी ट्रांसपोजिस एंजाइम को इनकोड कर सकता है। और इसमें जैसे नॉर्मली हमने पढ़ा कि यूकैरियोटिक सिस्टम में क्या होता है, मैक्सिमम टाइम रेट्रो ट्रांसपोजोन्स होते हैं, तो ड्रोसोफिला भी ऑल दो यूकैरियोट्स है लेकिन ये डीएनए ट्रांसपोजोन शो कर रहा है। तो यहाँ आपने ये एक एक्सेप्शन केस देख लिया, इसलिए कहा था मैंने कि यूकैरियोटिक सिस्टम में डीएनए एज वेल एज द रेट्रो ट्रांसपोजोन्स दोनों प्रेजेंट हो सकते हैं। तो आज जो वीडियो डिस्कस किया था उसके पीछे का कंसेप्ट यही था कि ओवरऑल ड्रोसोफिला में दो स्ट्रेन होते हैं, पी स्ट्रेन और एम स्ट्रेन। पी स्ट्रेन में मेल फीमेल दोनों प्रेजेंट होंगे और एम स्ट्रेन में भी मेल फीमेल दोनों होंगे। तो केस वन में हमने बात किया था कि अगर हम मेल स्ट्रेन ले मेल सेक्स लें वो भी एम स्ट्रेन से और फीमेल सेक्स ले पी स्ट्रेन से तो उसमें क्या होगा, जो F1 प्रोजेनी होगी वो टोटली नॉर्मल होगी। लेकिन केस टू में अगर हम ये सेक्स रिवर्स कर दें यानी अब एम स्ट्रेन जो है वो फीमेल होगा और पी स्ट्रेन जो है वो मेल होगा, तो इस कॉस में क्या होगा, इसका जो F1 प्रोजेनी आएगा वो होगा स्टरिल, फाइन। और ये जो स्टरिलिटी होगा वो क्या करेगा, किस डिजीज या किस सिंड्रोम को शो करेगा, वो है हाइब्रिड डिसजेनेसिस। तो इसके पीछे का रीजन हमने क्या डिस्कस किया था कि पी एलिमेंट जो है जो कि एक एज अ पॉजिटिव एजेंट काम कर रहा है फॉर हाइब्रिड डिसजेनेसिस, इस पी एलिमेंट के पास कैपेबिलिटी है कि वो एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर ट्रांसपोजिशन कर सके क्योंकि पी एलिमेंट ही ट्रांसपोजोन है। तो अगर ये पी एलिमेंट ट्रांसपोजिशन करता है फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर तो इसके ट्रांसपोजिशन के कारण क्या होता है, कुछ इंपॉर्टेंट जीन्स जो होते हैं वो इनएक्टिव हो जाते हैं या साइलेंट हो जाते हैं। तो देखा ये गया कि अगर फीमेल स्ट्रेन को फीमेल जो ओवरऑल सेक्स है उसे अगर हमने पी स्ट्रेन से लिया है तो उस फीमेल के पास क्या होगा, पी एलिमेंट भी होगा एज वेल एज उस पी एलिमेंट को रिप्रेस करने के लिए एक रिप्रेसर प्रोटीन भी होगा। तो अगर पी एलिमेंट का रिप्रेसर एक ही बॉडी में मौजूद है या फिर एक ही एग में मौजूद है तो क्या करेगा, पी एलिमेंट को ऑब्वियसली रिप्रेस कर देगा वो रिप्रेसर, जिसके कारण क्या होगा, पी एलिमेंट का एक्सप्रेशन नहीं हो पाएगा और पी एलिमेंट जो है साइलेंट फॉर्म में एग के अंदर रहेगा, जिसके कारण क्या होगा, कोई ट्रांसपोजिशन नहीं होगा यानी कोई भी जीन का इनएक्टिवेशन नहीं होगा। तो यही मेन फैक्टर था कि हमें नॉर्मल प्रोजेनी क्यों मिल रही थी। बट अगर हम बात करें केस टू में तो केस टू में क्या किया, हमने फीमेल जो है वो एम स्ट्रेन से लिया और हमने देखा था कि पी स्ट्रेन में ही सिर्फ रिप्रेसर है, एम स्ट्रेन में रिप्रेसर नहीं है। एम स्ट्रेन का मेल ले लीजिए या फीमेल ले लीजिए, किसी में भी रिप्रेसर नहीं है, सिर्फ पी स्ट्रेन में ही रिप्रेसर है, वो भी पी स्ट्रेन के फीमेल के एग में, फाइन। तो ये आपको ध्यान रखना है कि एग में रिप्रेसर प्रेजेंट है वो भी पी स्ट्रेन के फीमेल में। तो एज बिकॉज एम स्ट्रेन के फीमेल में कोई भी रिप्रेसर मौजूद नहीं है, जिसके कारण क्या होगा कि एम स्ट्रेन का जो फीमेल है वो कोई रिप्रेसर ना होने के कारण उसके अंदर जो पी एलिमेंट है वो क्या करेगा, ट्रांसपोजिशन शो करेगा। और ट्रांसपोजिशन शो करने के कारण क्या होगा, कुछ इंपॉर्टेंट जो जीन है जर्म लाइंस में वो क्या होंगी, वो इनएक्टिवेट हो जाएंगी, ठीक है। इनएक्टिवेशन के बाद क्या होगा, वो जीन खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगी और उसी कारण क्या होगा कि हमें स्टरिल प्रोजेनी मिलेगी, यानी ऐसी प्रोजेनी जिसके पास ये एबिलिटी नहीं है कि वो वापस से अपना नेक्स्ट जनरेशन को रिप्रोड्यूस कर सके, यानी उनके पास रिप्रोडक्शन की कोई एबिलिटी नहीं है। तो इसी को हम बोलते हैं हाइब्रिड डिसजेनेसिस। तो ओवरऑल अगर बात करें तो हमने डीएनए ट्रांसपोजोन देखा जिसमें कि बैक्टीरिया एक बेस्ट एग्जांपल है और ये कट पेस्ट और कॉपी पेस्ट दोनों का मैकेनिज्म फॉलो करता है, एज वेल एज हमने रेट्रो ट्रांसपोजोन्स देखा जिसमें कि यूकैरियोटिक हमने ट्रांसपोजोन देखा जिसका एग्जांपल है पी एलिमेंट और कंट्रोलिंग एलिमेंट इन प्लांट्स। और इसके बाद दो और कैटेगरी आती है जिसका नाम है वायरल ट्रांसपोजोन जो कि ऑब्वियसली अ टाइप ऑफ अ रेट्रो ट्रांसपोजोन। तो वायरल ट्रांसपोजोन में क्या होता है, ओवरऑल देयर इज अ टू एग्जांपल ऑफ वायरल ट्रांसपोजोन, फर्स्ट इज द कोपिया एंड सेकंड इज द टीवाई। So this viral retro transposons are abundant in a lower eukaryotes like yeast and drosophila. So the copia element is going to be present in the drosophila and the TY element is going to be present in a yeast.
And the next type of transposons is the non-viral transposons. And these non-viral transposons are the most common type of mobile element in our human genome. Initially, these non-viral transposons has been categorized into a repetitive sequence. But with time, it has been found that they used to show a different property of our transposons. And that is why they have been categorized into a category of our transposons. So successfully now, they are regarded as a human genome or the transposons that is present in a human genome. And the example of this human genome transposons is the line, which is again showing an example of a L1 family. And second example is the sign, which is having a example of a ALU element and the B1 element. The full form of a line is the long interspersed nuclear element, and the full form of a sign is the short interspersed nuclear elements. And through research, it has been found that total 10% of the total DNA is going to be occupied by the ALU element in a human genome. In this way, we can say that now the humans are also having our transposons in their genome. Although initially there is a no presence of our transposons or the mobile genetic element in a human genome. But with the latest study and the different research, it has been found that right now the humans are also going to have a different type of our transposons in their genome. And the best example is the line and sign, or you can say that the best example is the ALU element or the L1 family element. So with this explanation, we can say that the bacteria, lower eukaryotes, and the higher eukaryotes, including the humans, all are going to have a different kind of a mobile genetic element, which is known as our transposons. I hope this video was helpful for you. So you can share this video with your friends who are preparing for the CSIRNet examination. And if you're new to my channel, you can subscribe my channel for getting more different videos on CSIRNet and GATE Life Science. And don't forget to hit that bell icon so that you will be notified with my each and every new video uploads. Thank you for watching this video.